नमस्ते दोस्तों, आज फिर से लेके आए हैं एक और न्यू बर्ड हाउस। देख सकते हो बिल्कुल प्यारा कलर है, ग्रीन एंड ऑरेंज कलर का कॉम्बो रहेगा। दोस्तों देख सकते हो आप छोटे छोटे होल करे गए हैं साइड में, जिससे हवा अंदर आती जाती रहे। 4 होल नीचे हैं, 4 होल साइड में। सामने मेन फ्रंट होल रहेगा और सामने बैठने की चिड़िया बैठने के लिए चोंच लगा रखी है। देख सकते हो आप बिल्कुल प्यारा कलर है, प्रीमियम लुक आ रहा है। अगर आप इससे ऑर्डर करना चाहते हो तो कमेंट करें, नहीं लिंक आपको बायो में मिल जाएगा। ये इसकी फ़ोटो है। ये 2 बर्ड हाउस का कॉम्बो है। चैनल सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आप सबको अगली वीडियो में।